कैसे हैं आप सभी लोग? सर फाइन फाइन सर। गुड इवनिंग सर। फाइन सर। कौन सा चैप्टर हम लोग कर रहे हैं अभी सोशल में? सर द फ्रेंच रेवोल्यूशन। सर द फ्रेंच रेवोल्यूशन। ओके, फ्रेंच रेवोल्यूशन। वी आर डूइंग फ्रेंच रेवोल्यूशन। सो आई एक्सपेक्ट दैट यू ऑल हैव गॉन थ्रू फ्रेंच रेवोल्यूशन। सो वेयर मींस where we are actually right now in French Revolution, particularly if I talk on which part of French Revolution right now we are. So the Reign of Terror. Reign of Terror. So before that, everything is clear to everyone. Means every concept or topic is clear. Okay, Jyotsna. Yes. Ratan ka samay. Yes, Jyotsna. What's your doubt? Let me know. Sir. Sir, the Constitution of 1791 The Constitution of 1791. Okay, who will answer this? Can anyone of here can answer this question? Anyone who is over here can answer this question. What is Constitution of 1791? What was the Constitution of 1791? Sir, it was mainly made to limit the powers of the monarch. You can switch on your phone. Okay, you can switch on your camera, Vaibhav, then speak. Yes. Rest of the people, switch on your camera. Good, Dakshina. Sir, can I answer now? Yes, please. The Constitution of 1791. It was made to limit the powers of the monarch. Powers were separated into different institutions, executive, legislative, and judicial. There were indirect elections held. Only men above 25 years of age and above paid and who paid taxes equal to 3 days' wage of a laborer were allowed to vote. These were active citizens and rest were passive. To be elector and member of assembly, they need to be in the highest bracket of taxpayers. Okay, Vaibhav, आप बिना देखे बोल रहे हो ना? Four million में. Vaibhav, आप बिना देखे बोल रहे हो ना? ऐसा तो नहीं है क्या books से देख रहे हैं notes से? Make sure, beta, that you are speaking by yourself. Yes, sir. बिना देखे बोल रहा हूँ. Okay, so Constitution of 1791 में the ultimate goal of this Constitution was to limit the power of monarch. Vaibhav, you gave a right answer. Okay, I'm explaining it once again. So, to limit the power of monarch. Okay, so limit the power of monarch as well as they tried to bring out democracy, the rules of principles of democracy. Okay, but they were not successful in totality. So the National Assembly, they said that there will be an election for National Assembly, but that election will be indirect. So, indirect election, and there was a provision that men above, provision for vote, okay, that men above 25 and above 25 of year of age, okay, men above 25 years of age who can pay taxes equal to 3 days of a laborer wage will only be eligible to vote, and the rest will not. Okay, so peasants and men, those who were not able to pay that kind of taxes or below the age of 25, were called as passive citizens over here. Okay, and apart from that, you will find that in order to become an elector, means the election, the overall election was indirect. And in order to become an elector, means people used to elect first electors, group of electors, and then group of electors will elect members of National Assembly. So in order to become an elector, you will have to be highest, means you will have to pay higher taxes, highest bracket of taxpayer. Okay, so this was one of the provision, means this was the provisions of Constitution of 1791. Apart from it, there was Declaration of Rights of Men and Citizen. Okay, Declaration of Rights of Men and Citizen is also part of it. जिसमें लोगों को क्या मिला? असमानता का अधिकार. ठीक है, इक्वालिटी बिफोर लॉ, राइट टू लाइफ, फ्रीडम ऑफ स्पीच. ठीक है, दिस वर ऑल ग्रांटेड. दिस वाज सेड दैट दिस आर नेचुरल
and these are natural and inalienable. And a state will look after this, will protect this right. This shall be given to every citizen in France. So this is what all about Constitution of 1791, which made Russia for France a constitutional monarch. Is it clear, Joshua? Yes, sir. Okay, anyone else has any other doubt? One more doubt. सर जो मार्शल आर्ट्स का जो सॉन्ग गाया था सर रॉबर्ट डी एल स्लेनिंग तो सर वो नेशनल असेंबली ने सर गवाया सॉन्ग से सर क्रूशियल ऑस्ट्रिया का जो वॉर हो रहा था सर उसको रोकने के लिए इट वाज अ काइंड ऑफ अ पैट्रियोटिक सॉन्ग इट वाज अ सॉन्ग और सॉन्ग इसलिए कि लोगों के अंदर जो एंथुसियाज्म जो है वो और बढ़ाया जा सके पैट्रियट की फीलिंग बढ़ाया जा सके ठीक है Or yes, it was probably, it was mainly against the foreign domination. Okay, aristocrats ke bhi allowed to khilaf. Samajh mein aaya baat? Then later on it became the national anthem of France. Yes. Okay, aur koi kisi ka question? Sir, aapne Napoleon Bonaparte ke baare mein kuch padha tha? Abhi to nahi padhaya, padhaunga. Any other doubt, anyone else? सर जो अभी रीसेंट टेस्ट हुआ था सर उसमें से एक डाउट है यस सर सर उसमें एक क्वेश्चन आया था सर कि व्हिच इज द मोस्ट नियरेस्ट फॉरेन कंट्री नियर इंद्रपुरी सर तो वो पॉइंट क्लियर सर यस सर सेम डाउट इंद्रपुरी में जो सबसे नियरेस्ट कंट्री इंडोनेशिया यस सर सर इंडोनेशिया बताया सर उसमें इंडोनेशिया सर okay. श्रीलंका क्यों नहीं होगी श्रीलंका नहीं होगा इंदिरा पॉइंट इज इन ग्रेट निकोबार ठीक है इंदिरा पॉइंट ग्रेट निकोबार का पार्ट और सबमर्ज हो गया था 2004 के सुनामी में बट अब धीरे धीरे ऊपर आ रहा है ओके एंड अंडमान एंड निकोबार इज नियर टू साउथ ईस्ट नेशन में आपका इंडोनेशिया पर्टिकुलरली इंडोनेशिया क्या है आर्किपेलागो नंबर ऑफ आइलैंड्स आर देयर इन इंडोनेशिया सुमात्रा जावा इस तरीके से इंडोनेशिया के करीब करेक्ट आंसर इफ यू विल गो थ्रू मैप यू विल फाइंड आंसर यू विल सी द डिफरेंस ओवर देयर इफ यू विल फाइंड अंडमान निकोबार सर द क्वेश्चन आता है सर यस क्या क्वेश्चन आता है सर की सर मेन लैंड सर सब सर फॉरेन कंट्री का मेन लैंड सर सबसे closest concept is a conformist concept foreign country ka sabse main jo hai ki mainland jo sabse closest hai aisa question ban sakta hai agar banta hai to nepal bhutan ko aap bhul jayenge pakistan ko bhul jayenge kaise batayenge ki kaun sabse zyada nazdeek hai aap island nation ke agar aap kahenge baat to sri lanka nearest island nation from mainland तो श्रीलंका होगा क्योंकि हमारे पास दो ही island nation neighbor हैं एक श्रीलंका है दूसरा मालदीव्स सर मैं वो नहीं बोला सर mainland सर mainland हाँ तो mainland की तो बात कर रहा हूँ island nation की बात हो रही है ना अगर island nation की बात करूँ तो श्रीलंका आंसर होगा सर mainland mainland किसका mainland सर कौन सी कंट्री का मेन लैंड सबसे पास होगा एक बात बताओ भूटान नेपाल और चाइना चाइना कह रहा हूँ भूटान नेपाल और पाकिस्तान के केस में क्या उनका मेन लैंड इंडिया के लैंड से नहीं जुड़ा हुआ है क्या इंडिया का जो है बाउंड्री नहीं है लैंड बाउंड्री नहीं है कैसे दिमाग कैद करोगे कि मेन लैंड किसका नजदीक है किसका नहीं जिसका टच है उसका नजदीक है और टच है तभी तो आइलैंड नेशन अगर आपने कह दिया तो श्रीलंका आंसर हो जाएगा ओके सर और कोई डाउट एनीबॉडी एल्स हैज एनी अदर डाउट
Anybody else has pointed out? समझ में आ रहा है French Revolution? Yes sir. अच्छा कोई नया बच्चा है इसमें? Any new student today? जिसकी पहली क्लास है? Arnav Roy. Yes sir. I think this is your first class, isn't it? Yes sir. कौन से स्कूल से है बेटा? सर विवेकानंद स्कूल आनंद विहार डी ब्लॉक. आनंद विहार डी ब्लॉक. आपने फ्रेंच रेवोल्यूशन पढ़ा है ना? यस सर. सो आई थिंक यू आर वेल अवेयर ऑफ दिस चैप्टर है ना? यस सर. कुछ क्वेश्चंस पूछो, आंसर देंगे आप? कोशिश करेंगे? यस सर. श्योर. आई लाइक योर कॉन्फिडेंस. यस सर. ओके वेरी गुड. जैकोबिन से हमारे थोड़ा बताएं अर्नब. लेट मी सी हाउ मच यू नो इन दिस चैप्टर. Sir, what? Jacobins. Jacobin club. Yes, sir. Yes, right. The Jacobin club, the head of Jacobin club is Maximilian Robespierre, and it is a large group of men and women which are from the left Robespierre section of the third estate. And okay. They are... Arnav, okay. Arnav, tell me why... Members of Jacobin clubs were called as sand clitters. Sir, because they don't wear knee breeches and they wear long and long coats with strips. Long trousers with strips. Yes. Very good, Arnav. Long trousers with strips. Okay, Arnav, what does eye within a triangle symbolize? Sir, the eye within a triangle symbolize that the knowledge spread. And the I stand for the knowledge, and the rays outside the triangle are referred to the sun rays. Okay, very good. The assurance of the clouds of, yes, the clouds of ignorance. Okay, Arna, very good. Okay, Arna, one more question, last question. What do you understand by feudal system? The feudal system is a system in which the society is divided into estates, such as in the French, the first estate, second estate, and third estate. Any other thing which you want to say in this feudal system? You are correct to an extent, but I would like to hear more from this, means more from you in this system. Any other point do you have, Arnav? Sir, in the France, the period of the feudal system is known as Old Regime. Old Regime. Okay. Anyone else can answer this? Though he had tried his best. Good one. A good answer. But the way of structuring the society. Way of structuring society. Anything else? But what? Feudal system. Practice in the medieval. Okay, feudal system. Krish Verma. Krish Verma is there in this class? Yes, sir. What is feudal system? Feudal system is a system which prevailed in the French society before the old regime. In this system, the French society was divided into three estates: first estate, second estate, and the third estate. We already know this. I think I have taught you something else in feudal system. The first and the second estate. Have various privileges like feudal privileges. They don't have to pay taxes to the government. What is feudal dues? I think I have explained you more on this. कोई बच्चा और ऐसा है जो बता? Can I answer? Yes, sir. Can I answer? Yes, but it was extracted from the peasantry but like to work in houses of rich people and persons and estate people in their fields, army, building of roads, etc. Okay, so feudal system was a system which was prevalent between 9th and 15th century in Europe, okay, and particularly before old regime. So in this feudal system, you will find king used to give up their land to noble then further gave it out to peasants, and peasant used to work on those fields. And in lieu of that, peasants will have to work as an in army,
okay, they will have to work in houses of or manor of king and noble, okay, in construction sites they will have to work, and this will be a deal, means over means upcoming generation will also give same kind of service, will render same kind of service. This is what feudal dues is all about. Means there will be a due, that a land has been granted to you by king and noble, and you will, in place of that, take care, you will have to work free of cost for them. You will have to work for them, and this will be due. Means your upcoming generation will also follow the same pattern. Okay, and apart from that, feudal system include that they will not the first state will not be eligible to pay any taxes. Okay, either they will extract taxes. You have studied tithe and tell. Tithe is a kind of tax extracted by church, 1/10 of the agricultural produce. Anna, so this was the special kind of privilege they used to get in feudal system. Arnav, am I clear? Yes, sir. Okay, rest of the people, समझ में आया? मैंने ये बताया था. You forgot. Change. Yes, sir. Krish Verma. Yes, sir. Yes, sir. मैंने ये बताया था ना? Yes, sir. So I expect the same answer. Okay. चलो. So let's start this chapter. Maximilian Robespierre. You might have studied about him. Okay, in your classes. So Maximilian Robespierre, in the name of Jacobin Club or in the name of Tour, he came to power. When he came to power, he utilized his power in an absolute way. कहा कि जो है कि liberty, equality, ये सारी चीजें तो हैं ही, ठीक है, that we will promote, we will give out to each and everyone. But जैसे ही power में आते हैं, Maximilian Robespierre changed himself. And I hope कि सभी बच्चे DPP भी कर रहे हैं. Meanwhile, okay, DPP daily practice paper is very important for your examination, like GST, SC and NTSC. Yes, sir. And particularly, it will help to solve out your CBSC question paper. Nowadays, you will find that CBSC is also having same kind of pattern. Means you will find the objective type of question in your question papers. Yes, sir. So, in order to solve out those question, you need to have that question, those questions. And you will find nearly all questions in your DPP. And after every class, you will find that there will be a DPP. In French Revolution itself, you will find 3 DPPs. There are 3 × 10, 40, 45 questions will be there overall in 3 DPPs. Okay, overall. So this question will help you to collect, to do better, to do best in your examination, whether it's NTSC or whether it's CBSC. And of course, GSTS. So let's move ahead. So Maximilian Robespierre, Ryan of Terror. That's why his time was called as Ryan of Terror. This Ryan of Terror, 1793 and 1794. आप लोग देखोगे आपके एग्जाम में ये मैंने देखा है उस बेसिस पे मैं बता रहा हूँ एक्सपीरियंस के बेसिस पे कि मैंने देखा है टीचर्स ज्यादातर सीधे सीधे इसी से क्वेश्चन पूछ लेते हैं Ryan of Terror से. What do you know about the Ryan of Terror? ठीक है, अगर आपके यहाँ आया हो या नहीं आया हो, God knows. ठीक है, but Ryan of Terror is an important part of this French Revolution. So in this, what happened कि Robespierre ने एक is this screen is visible to everyone? Yes sir. Okay, तो इसने क्या किया कि पूरी जो है पॉलिसी ऐसे अथॉरिटेटिव पॉलिसी ले आया. ठीक है, एक सीवियर कंट्रोल लोगों पे किया, और जो भी इसका क्रिटिसाइज करता था रॉबस्पियर का, उसको ये पनिश कर देता था. उनको अपनी क्या मानते थे, ये एनिमीज मानते थे. अब वो मेरे में कुछ भी हो, कोई भी हो, चाहे वो नोबेल से हो, क्लर्जी से हो, उसके खुद के पॉलिटिकल मेंबर अगर हैं, पार्टीज के अगर मेंबर हैं या अदर पॉलिटिकल पार्टीज के मेंबर हैं, उनको भी अपना दुश्मन मानता था. जो उसको क्रिटिसाइज करता था, जो इसके खिलाफ जाता था, उसको ये अरेस्ट करता था, उसको रेवोल्यूशनरी ट्रिब्यूनल में भेजता था, और वहां से कल्प्रिट घोषित करके उसको गिलेटिन भेजता था. सो गिलेटिन यहाँ पे एक टर्म आएगा कि क्या है, ये एक तरह का डिवाइस है जिससे सर बिहेड कर दिया जाता है.
ठीक है, सर काट दिया जाता है. यू मस्ट हैव सीन इन डिफरेंट कार्टून्स, स्पेशली टॉम एंड जेरी में देखोगे एक बार टॉम को भी काट देते हैं ऐसे. ठीक है, ब्लेड है, एक पोल होगा, दो पोल होंगे, उसके बीच में एक ब्लेड होगा. आपको मेरा हैंड दिख रहा है, दो पोल बीच में ब्लेड, और ब्लेड ऐसे गिर जाता है, नीचे सर लगाया जाता है और इसे बेकट कर दिया जाता है. डिफरेंट मूवीज में भी आपने शायद देखा हो तो देखा. यस सर. तो इट इज अ डिवाइस कंसिस्टिंग ऑफ टू पोल्स एंड अ ब्लेड विद व्हिच अ पर्सन इज बीहेडेड. अरे डॉक्टर बुलेटिन के नाम पे पड़ा था, जो कि जबकि नो इसको क्या कहते हैं, एम्बेडेड थी. एम आई क्लियर टू एवरीवन? यस सर. Only one student is saying yes to. What about the rest? Yes, sir. Yes, okay. Sir. Okay. So now next point. अब इसमें next point अगर आप देखोगे तो you will find कि जो उनका government था, ठीक है, इसमें इन्होंने maximum ceiling जो है wages पे और price पे लगा दी थी. मतलब ceiling मतलब कि suppose 25 रुपीज पर के जी कोई चीज है, ठीक है, तो इन्होंने इसको फिक्स कर दिया 25 ही रहेगा सीलिंग. ये बस अभी 25 पे ही बिकेगा, इससे ऊपर भी नहीं जाएगा, इससे नीचे भी नहीं जाएगा. तो जो लोग जानते थे कि एज पर ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम चीजों के दाम क्या होते हैं, बढ़ते हैं. फार्मर्स अगर अपने चीजों को थोड़े से बढ़ा के दामों में बेचना चाहें तो वो नहीं बेच पाएंगे, क्योंकि सीलिंग है, मैक्सिमम सीलिंग, इससे ज्यादा नहीं. जैसे मैक्सिमम रिटेल प्राइस जानते हो एमआरपी, उससे ज्यादा नहीं होना चाहिए, एक तरह का सीलिंग ही है, ठीक है. तो वहां पे भी वेजेस एंड प्राइसेस में क्या थे, सीलिंग कर दिए. मीट और ब्रेड राशन में देने लगे कि सबको मिलेगा, सब खाएंगे, ठीक है, और फोर्सफुली काम कराया जाता था, ठीक है, लोगों से क्या कराया जाता था, फोर्सफुली काम कराया जाता था. वेट फॉर अ वाइल. हेलो, am I audible? Yes sir. Yes sir. Okay. तो okay. फिर इसके बाद क्या हुआ कि ग्रेन को जबरदस्ती बेचना होता था पीजेंट्स को, जिस फोर्सफुली कराया जाता था, जो कि सही नहीं है. You should have right to sell your own goods. ठीक है, as per your wish, you should have that kind of right. But वो फोर्सफुली वहाँ पे कराया जाता था, obviously fixed prices. ओके okay? और उसके साथ जो जो महंगे क्लोथ थे, ठीक है, वो सब क्या था, फॉरबिडन, नहीं खाएंगे, सब एक ही तरह का ब्रेड खाएंगे, ठीक है. ऑल आर रिक्वायर्ड टू एट अ इक्वल काइंड ऑफ ब्रेड, इक्वल ब्रेड, इक्वालिटी ब्रेड इसको कहा गया. पेन डिगालिट कैन बी आस्क्ड इन योर एनटीएससी एग्जामिनेशन, ठीक है, इट वॉज नोन एज पेन डिगालिट और सीबीएसई, जो पूरे वीक से बनता था. अब इसके साथ साथ ये सर मैडम जो एक प्रथा थी वहां पे बुलाने की मेल एंड फीमेल को, उसने भी जो है सर मैडम को भी इसने क्या किया, चेंज कर दिया. मैक्सिमिलियन रॉबेस्पियर ने सीटोएन एंड सीटुइन नाम दिया, ठीक है, मेल फीमेल को कंसेक्यूटिवली सीटोएन सीटुइन. समझ में आ रहा है? यस सर. यस सर. अब चर्च वगैरह बंद कर देता है उसको, जो है कि उसमें ऑफिसर्स वगैरह खुलवा देते हैं, तो इस तरह से पूरे सोसाइटी में चेंज लाता है वो. कौन? मैक्सिमिलियन रॉबेस्पियर. तो लोगों का गुस्सा उसके खिलाफ और बढ़ता चला जाता है, क्योंकि वो इस तरह के चेंजेस एक्सपेक्ट नहीं करते थे मैक्सिमिलियन रॉबेस्पियर से. ठीक है, आप जो है इक्वालिटी ला रहे हो, बट फोर्सफुली क्यों कर रहे हो? यू आर नॉट रिक्वायर्ड टू डू थिंग्स इन अ फोर्सफुल मैनर, व्हाई यू आर डूइंग सो? सो इट जनरेटेड अ काइंड ऑफ रिसेंटमेंट among the people who were living there, over there. ठीक है? तो हुआ क्या? जो जिस तरीके से वो दूसरों को बुलेटिन भेजता था, उसको भी बुलेटिन भेज दिया गया. उसके ऊपर भी आरोप लगे, आरोप लगते हैं, और वो आरोप सिद्ध हो जाते हैं, और जुलाई 1794 में उसको भी कहां भेज दिया गया? गिलेटिन में भेज दिया गया. Am I clear to everyone? Yes sir. Yes sir. Yes sir. बच्चे का कोई डाउट?
Do anybody have any kind of question? Okay. So read out. Who will read this portion? Can I read? Yes, read. What's your name? Robespierre followed a policy of severe control and punishment. All those whom he saw as being enemies of the Republic, ex-nobles and clergy, members of the other political parties, even member of his... Okay. Underline karo sir. Okay, sir. The bulletin wala bahut important hai, aapke exam mein aa sakta hai. Kisi bachche ke exam mein aaya ye? यस सर, मैंने अभी तो नहीं आया, लेकिन सर 5 अक्टूबर को फिर से एग्जाम है, उसमें ये आ रहा है चैप्टर, तो मैं भी आ जाए, क्योंकि पहले वाले बैच में बहुत सारे बच्चे हैं, वो बता रहे थे कि क्वेश्चन आया. ठीक है, आगे. कंटिन्यू. Even member of his own party who did not agree with this method were arrested, imprisoned and then tried by a revolutionary tribunal. If the court found them guilty, then were guillotined. The guillotine is a device consisting of two poles and a blade with which a person is beheaded. It was named after Dr. Guillotin, who invented it. Robespierre's government issued law placing a maximum ceiling on wages and prices. Meat and bread were rationed. Peasants were forced to transport their grain to the cities and sell it at floor was forward and sell it at prices fixed by the government. The use of more expensive white flour was forbidden. All citizens were required to eat the plain dignity equality bread. A law made of whole wheat equality was also sought to be practiced. The forms of speech and address instead of the traditional monastery and madam, कर लिया. All the Frenchmen and women were henceforth citoyen and citoyenne. Churches were shut down and their buildings converted into barracks or offices. Robespierre pursued his policy so relentlessly that even his supporters began to demand moderation. Finally, he was convinced, arrested by a court in July 1794, arrested on the next day, sent to guillotine. Hello. समझ में आया सर बच्चों को? हाँ. सर loaf meaning क्या होता है? Loaf, a loaf मतलब होता है ना, ब्रेड का loaf बनता है, जैसे buns वगैरह आप देखते हैं, bun type का loaf होता है, वही loaf. अब इसमें नेक्स्ट द डायरेक्टर रूल फंक्स. अब हुआ क्या, अभी तक जो आपने पढ़ा, आपने देखा पहले लुई 16 था, लुई 16 को कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की आई, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की के बाद जैकोबिन्स क्लब आया, जैकोबिन्स क्लब ने जो है कि फिर क्या किया, टेक ओवर कर लिया और लुई 16 को एग्जीक्यूट कर दिया जाता है प्लेस गीला कॉन्फर्ड में. ठीक है, अब उसके बाद फिर आपने देखा रॉबेस्पियर को भी कहाँ भेज दिया गया, गिलेटिन में भेज दिया गया. तो नाउ द क्वेश्चन विल बी दैट हु विल रूल फ्रांस. Now the question will be here that who will rule France. So यहाँ पे आएगा a directory rules France. ठीक है, अब यहाँ पे क्या आएगा, the directory rules France. Question का answer क्या होगा, directory rules France. तो जब Jacobin का fall होता है तो जो wealthier middle class है, पैसे वाले लोग देखो फिर से आते हैं, ये seize कर लेते हैं power को. दिख रहा है आप सभी को? Yes sir. Yes sir. अब एक नया constitution फिर से बनता है. ठीक है, जो कि वो जो गरीब हैं, नॉन प्रॉपर्टी सेक्शन ऑफ सोसाइटी, उनको नहीं देंगे. ठीक है, जो अमीर है उनको फिर से मिलेगा.
ठीक है, और जैसे ही आपने पढ़ा था कि फोर्थ ऑफ, आपको ये डेट भी याद होंगे मेरे ख्याल से, फोर्थ ऑफ अगस्त 1789 एंड 21st ऑफ सितंबर 1792, याद है? फ्रांस क्या बन गया था, रिपब्लिक बना था इस दिन? यस सर। और इसमें कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की? रिविजन भी हो जा रहा है, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की बन गया था। अब वहां यहाँ पे फिर से देखो वही हो रहा है, denied the vote to non-property section of society. अब इसके अलावा, अब इसके बाद two elected legislative council होंगे, ठीक है? फिर ये क्या करेंगे, डायरेक्टरी को अपॉइंट करेंगे। अब ये डायरेक्टरी क्या होता है, एन एग्जीक्यूटिव मेड अप ऑफ 5 मेंबर्स, जो भी ये कहेंगे उसको एग्जीक्यूट करने वाले कौन होंगे, डायरेक्टरी, ठीक है? अब ये ऐसा क्यों करना, ऐसा क्यों किया गया, ये वो आपने सोशल कॉन्ट्रैक्ट वगैरह पढ़ा, The Two Rises of the Government पढ़ा, The Spirit of Law पढ़ा, उसमें से ये भी कुछ सीख कर, ठीक है, जो है क्या करते हैं, चीजों को इम्प्लीमेंट करते हैं। यहाँ पे भी ये क्या करेंगे, थोड़ा सा पावर एक के हाथ में ना हो, पावर को क्या कर रहे, थोड़ा डिवाइड कर रहे, ये भी क्या कर रहे हैं, पावर को डिवाइड कर रहे हैं, बट वो हो नहीं पाता है सक्सेसफुली। होता क्या है कि डायरेक्टर्स का हमेशा लेजिस्लेटिव काउंसिल से क्लैश होता था, मतलब डायरेक्टर्स की नहीं बनती थी किससे, लेजिस्लेटिव काउंसिल, एलसी में लिख रहा हूँ, ठीक है, नहीं बनते थे। अब होता क्या था, लेजिस्लेटिव काउंसिल नहीं किया है इनको अपॉइंट, तो ये क्या करेंगे, डिसमिस करेंगे, डायरेक्टर्स को क्या कर देंगे, डिसमिस कर देंगे, हटा देंगे। तो एक तरीके से कोई रूल नहीं कर रहा है, लेजिस्लेटिव काउंसिल डायरेक्टर्स पावर का जो है डिस्ट्रीब्यूशन है, तो इस तरीके से एक अनस्टेबिलिटी बनी रहती है वहां पे, हु विल रूल द फ्रांस, हु विल रूल फ्रांस, ठीक है। अब इसी चीज का फायदा उठाते हैं नेपोलियन बोनापार्ट, एक मिलिट्री डिक्टेटर को राइज मिलता है यहाँ पे, एक देखता है पॉलिटिकल वैक्यूम में, फ्रांस में कोई ठीक से रूल नहीं कर पा रहा है। व्हेन ही सॉ दिस, ही थॉट दिस इज एन अपॉर्चुनिटी टू कम टू द पावर, एंड ही केम टू पावर, ठीक है। मिलिट्री डिक्टेटर नेपोलियन बोनापार्ट, नेपोलियन बोनापार्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू, can be asked in your this examination CBSE one, okay, in 9th class as well as in 10th class also you will find that there is a chapter, okay, first chapter, the rise of nationalism in Europe, where you will come to know about Napoleon Bonaparte, okay. So Napoleon Bonaparte ne iska jo hai jo political unstability hui iska fayda uthaya aur power mein aa jata, samajh mein aaya? Is this clear? Yes, sir. तो यहाँ के जो आइडियल थे, अब ये तो हो गया मिलिट्री डिक्टेटर बन गया, फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट चेंज होते हैं, बट तो यहाँ के आइडियल थे फ्रीडम के, इक्वालिटी बिफोर लॉ, फ्रेटर्निटी, जो नई नई चीजें लोगों ने सीख करती थी, तो पूरे फ्रांस को और रेस्ट ऑफ यूरोप में क्या करती हैं, चेंजेस लाती हैं, जो कि आप टेंथ में पढ़ोगे कैसे चेंजेस लाते हैं, ठीक है। तो अगर आपसे कोई पूछे व्हाट वाज द लेगेसी ऑफ फ्रेंच रेवोल्यूशन, तो यू विल से इक्वालिटी, लिबर्टी, और तीसरा फर्टर्निटी, ठीक है, लिबर्टी, इक्वालिटी, फर्टर्निटी, ऐसे बोलते हैं आप, इक्वालिटी, लिबर्टी, फर्टर्निटी बोलते हैं, ओके। तो दीज आर द, दिस इज द लेगेसी ऑफ फ्रेंच रेवोल्यूशन, इक्वालिटी, लिबर्टी एंड फर्टर्निटी। आई थिंक यू नो द मीनिंग ऑफ दिस, यू मस्ट हैव स्टडीड कॉन्स्टिट्यूशनल डिजाइन इन योर स्कूल, प्रीएम्बल ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, पढ़ा है? यस सर, यस सर। Only one student is saying yes. What about the rest? Yes, sir. है ना? Yes, sir. अगर किसी बच्चे ने नहीं पढ़ा है तो यहाँ पढ़ लेंगे, okay? So, now French Revolution is over. French Revolution क्या हो गया? खत्म हो गया, समझ में आया French Revolution? Yes, sir. Sir, इसी का सर first ऊपर वाला paragraph सर थोड़ा समझ नहीं आया, ये वाला portion. Yes, sir. मतलब ये हुआ कि अब दो लेजिस्लेटिव काउंसिल होंगे, उसमें इलेक्शन होंगे, इलेक्शन में कौन वोट करेगा, जो कि मेन ऑफ प्रॉपर्टी होगा, नॉन प्रॉपर्टी वाले हटा दिए गए हैं,
अब वो लेजिस्लेटिव काउंसिल जिसमें रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट होंगे वो फर्दर दो वो फर्दर डायरेक्टरी अपॉइंट करेंगे. डायरेक्टरी क्या है? एग्जीक्यूटिव मेड अप ऑफ 5 मेंबर. एग्जीक्यूटिव जानते हैं ना, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, ऐसे जानते हैं आप. लेजिस्लेचर तो हो गए, तो एग्जीक्यूटिव अपॉइंट करते हैं डायरेक्टरी को जिसमें 5 मेंबर्स होते हैं. बट ये देखा गया डायरेक्टर्स और लेजिस्लेटिव काउंसिल में नहीं बनती है, क्लैश होते रहते हैं, कॉन्फ्लिक्ट होते हैं. और लेजिस्लेटिव काउंसिल ने उसको क्या किया, ऑलरेडी अपॉइंट किया, उसके पास पावर है डायरेक्टर्स को अपॉइंट करने का, वो क्या कर देते थे, उसको डिसमिस कर देते थे. तो एक तरीके से क्या है, पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी है यहाँ पे, कोई ठीक से काम नहीं हो रहा है यहाँ पे. इसका फायदा उठा लेता है कौन, नेपोलियन बोनापार्ट. अब समझ में आया? यस सर, यस सर. किसी बच्चे का कोई डाउट है? तो इन दिस वे वी कंप्लीटेड फ्रेंच रेवोल्यूशन. फ्रेंच रेवोल्यूशन में अभी तक जो भी पढ़ाया समझ में आ गया, कंप्लीट हो गया आपका फ्रेंच रेवोल्यूशन, है ना? Completed French Revolution. Am I correct? Sir, आगे woman वाला तो. Sir, अगला chapter कौन सा पढ़ेंगे? अभी complete नहीं हुआ है. ठीक है? आपका chapter complete नहीं हुआ है. French Revolution complete हो गया है. अब इस French Revolution में हम देखेंगे. हाँ बताइए. Sir, Napoleon Bonaparte. Sir, वो end तक उसने France को किया. End तक क्या किया? सब फ्रांस के ऊपर सब मतलब अपना वो किया, हक जमाया. 1804 में आया था ना वो वाटरलू. वाटरलू के बैटल में फिर हार गया वो 1815. तो फाइनली 1821 में उसकी मौत हो जाती है. हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है? अभी आगे पढ़ेंगे नेपोलियन के बारे में और मैं बताऊंगा, वेट करो. अब फ्रेंच रेवोल्यूशन खत्म हो गया. अब इस रेवोल्यूशन में हम अलग अलग पॉइंट्स को पढ़ेंगे, ठीक है? अलग अलग पॉइंट्स. अलग अलग पॉइंट्स का क्या मतलब है यहाँ पे, रिलेटिवली हम स्लेव्स के बारे में पढ़ेंगे. क्या उनका रिलेशन था इस ओवरऑल फ्रेंच रेवोल्यूशन में, क्या क्या स्टेटस था इस फ्रेंच रेवोल्यूशन में, ठीक है? फिर उसके बाद वेमेन के बारे में पढ़ेंगे. वेमेन के बारे में पढ़ेंगे, वेमेन किस तरीके से इस रेवोल्यूशन में क्या होती हैं, पार्टिसिपेट करती हैं, और वेमेन किस तरीके से एक्सप्लॉइट होती हैं, ठीक है? ओवरऑल स्टेटस ऑफ वेमेन भी हम पढ़ेंगे इस रेवोल्यूशन में कैसा था. ओके, वुमेन के बारे में पढ़ेंगे, स्लेव्स के बारे में पढ़ेंगे. फिर उसके बाद हम देखेंगे व्हाट अबाउट द सेंसरशिप. वी विल लर्न अबाउट सेंसरशिप आल्सो ओवर हियर, कि व्हाट रोल सेंसरशिप प्लेड इन दिस फ्रेंच रेवोल्यूशन. सेंसरशिप का भी एक अपना क्या है, रोल है. तो अब हम लोग ये दो तीन पॉइंट पढ़ेंगे किसके रिलेटेड में, किसके रिलेशन में, फ्रेंच रेवोल्यूशन. समझ में आ रही है बात? तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे किसके बारे में, वुमेन के बारे में. Did women have a revolution? तो इसमें आप देखोगे women के case में, in social science, the case of women is very important. Okay? Women के बारे में जब भी आप पढ़ोगे बिना कहे social science में कहीं पे भी, उसको क्या लिख लोगे, important. ठीक है, क्या लिख लोगे, very important. Whenever I teach you, whenever I will teach you so women in social science, mark is very important. ठीक है, मैं कहूँ या ना कहूँ, whether I say it or not. So women have revolution. ये हमें समझना है. So yes, they have revolution. You will find women around the globe. You will find the status of women is not was not good at that time as well as not good in the current era also. So overall society में अगर देखी जाए, पूरे world की society की बात की जाए, तो वुमेन का स्टेटस फ्रॉम द वेरी बिगनिंग, ठीक है, नियरली फ्रॉम द वेरी बिगनिंग, ठीक है, इज नॉट गुड. यहाँ पे इस रेवोल्यूशन में भी यू विल फाइंड दैट वुमेन आर फाइटिंग फॉर देयर राइट्स. व्हिच काइंड ऑफ राइट दे आर लुकिंग फॉर? दे आर लुकिंग फॉर देयर सोशल राइट, दे आर लुकिंग फॉर देयर पॉलिटिकल राइट, वुमेन को दे आर लुकिंग फॉर देयर इकोनॉमिक राइट, सोशल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक राइट. सोशल डिस्क्रिमिनेशन होता है, ठीक है, और पॉलिटिकल में राइट टू वोट नहीं मिलता, राइट टू वोट का स्टेटस नहीं मिलता इनको. और इकोनॉमिक में जो वेजेस होते हैं, सेम काइंड ऑफ वर्क करने के बावजूद भी वेजेस क्या होते हैं, इनके लो होते हैं कंपेयर टू मेन. क्या कह रहे हो? तो बच्चा कुछ कह रहा है,
Anyone is saying anything? Any student? Any doubt? सर उन्हें पूरे फ्रेंच रेवोल्यूशन में वोट करने का सर वो राइट नहीं होता उनके पास नहीं अभी तो मैंने आपको बताया था पैसिव सिटीजंस वुमेन वर कंसीडर्ड एज पैसिव सिटीजंस और जब ई स्टेट जनरल की भी लॉबी बनी थी ई स्टेट जनरल की मीटिंग हुई थी तो वुमेन वर नॉट अलाउड टू पार्टिसिपेट इन दिस दे हैड सेंट 40,000 लेटर्स ठीक है एक्सप्लेनिंग देयर ग्रीवेंसेस बाय राइटिंग देयर ग्रीवेंसेस ऑन दोस 40,000 लेटर्स आर्टिसंस एंड वुमेन Peasants were not allowed. याद है ये सब पढ़ाया है फ्रेंच रिवॉल्यूशन में? Yes से पढ़ा है. ठीक है तो जैसे women हैं women अब देखो अब ऐसा नहीं है women from a poor family. Women means women whether they are from rich family, middle class family or from poor family. The status of women was same. अगर rich family से हैं तो पढ़ाई लिखाई कराते थे फिर उनके बाद उनकी शादी हो जाती थी marriage. Lower strata से हैं तो they look for their livelihood. They work a lot for their livelihood. ठीक है वो लॉन्ड्रेस से लेकर सीमलेस वर्क से लेकर फिर उसके बाद सेलिंग ऑफ फ्लावर्स से लेकर अलग अलग काम करती हैं ठीक है इन ऑर्डर टू सस्टेन देयर लाइवलीहुड तो इस तरीके से वेमेन की स्थिति है इसमें अब वेमेन में आप देखोगे कि जैसे जैकोबिन्स क्लब एक ओवरऑल लोअर स्ट्राटा ऑफ सोसाइटी के अपलिफ्टमेंट के लिए आती है वेमेन के लिए पर्टिकुलरली क्लब बनता है ठीक है और उनमें से जो सबसे ज्यादा प्रोमिनेंट वन होता है उसका नाम होता है सोसाइटी ऑफ रेवोल्यूशनरी एंड रिपब्लिकन वुमेन सोसाइटी ऑफ रेवोल्यूशनरी एंड रिपब्लिकन वुमेन एम आई करेक्ट यही नाम है ना यस सर करेक्ट तो सोसाइटी ऑफ रेवोल्यूशनरी एंड रिपब्लिकन वुमेन डिमांडेड दैट वुमेन शुड ऑल्सो हैव सोशल पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक राइट्स दे डिमांडेड दैट वी शुड ऑल्सो हैव दिस काइंड ऑफ राइट्स व्हाई मेन Men have this kind of right. Why we are lagging behind men? Okay. So this was the issue and raised by many women, radical women. Okay. In order to get this, so revolutionary government you will find your revolutionary government thi. So revolutionary government did some sort of changes. Okay. Or tried to bring some sort of upliftment. Okay. But they were not successful. They did nothing at all. Though there was some changes, okay, brought out by them, but that was not enough. अब क्या changes थे? What kind sort of changes they made at that time? उन्होंने कहा कि schooling के लिए girls को लिए भेजो. Okay, did. फिर उसके बाद they made a divorce a legal one. Means men and women both can give divorce. Okay. फिर उसके बाद और क्या किया उन्होंने अपार्ट फ्रॉम डाइवोर्स फोर्स्ड मैरिज नहीं होगा फोर्सफुली मैरिज कराया जाता था वो नहीं होगा जॉब्स में भी जो है अपॉर्चुनिटी उनको मिलती है दैट दे विल हैव एन ऑप्शन टू गो फॉर जॉब दे कैन आल्सो बिकम एंटरप्रेन्योर एंड ऑल तो दीज वर सम सॉर्ट ऑफ चेंजेस अब उस सोसाइटी में ये चीज नहीं थी तो दे डिड सो बट दैट वॉज नॉट फॉलोड एट ऑल ठीक है तो ये थोड़ा रेवोल्यूशनरी गवर्नमेंट ने किया ठीक है किया था और फिर आप देखोगे जब नेपोलियन आता है फिर से स्टेटस ऑफ वुमेन क्या हो जाती है डिक्रीज हो जाती है और पॉलिटिकल राइट्स दे फॉट फॉर देयर पॉलिटिकल राइट्स फॉर नियरली 200 इयर्स ठीक है फाइनली 1946 यू विल फाइंड दैट दे गॉट राइट टू वोट इन फ्रांस ठीक है अ वेरी बिग थिंग राइट टू वोट अगर आप देखो तो पूरे यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज की बात की जाए यूनिवर्सल एडल्ट franchise I think you know this सभी के पास right to vote का अधिकार हो yes sir कौन सी ऐसी country है जिसने सबसे पहले grant किया universal adult franchise ठीक है universal adult franchise means all will have right to vote whether men or women or any third gender तो सभी के पास right to vote होगा तो यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज अ बेसिक क्वेश्चन दिस क्वेश्चन हैज बीन आस्क्ड इन जीएसटीएससी जूनियर साइंस टैलेंट सर्च एग्जामिनेशन ठीक है कि व्हिच कंट्री ग्रांटेड व्हिच वाज द फर्स्ट कंट्री ग्रांटेड यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज व्हिच अमंग द फॉलोइंग अमेरिका न्यूजीलैंड कौन सा टाइम पीरियड है
1893. New Zealand is the first country which granted universal adult franchise. Anna? So the case of women was very strange over here. The status of women was not good in this French Revolution. Those sort of changes were brought, okay, in order to make their life more accommodative. Okay, समझ में आया जो मैंने अभी बताया आप लोगों को? Yes sir. Yes sir. कोई बच्चा ऐसा जिसको समझ में नहीं आया, कोई doubt हो? Okay. तो न्यूजीलैंड को समझाया सर, वो एक और बात बताया। न्यूजीलैंड का मैंने बेटा ये बताया कि न्यूजीलैंड की पहली कंट्री है 1893 में जिसने क्या किया था, जिसने यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज पूरी तरीके से इंप्लीमेंट किया था। यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज क्या होता है कि सभी के पास वोट देने का अधिकार होगा, चाहे वो मेल है चाहे वो फीमेल या वो फीमेल। अब समझ में आया? यस सर। सर आपने क्वेश्चन पूछा था कि कौन से ऐसे पहले कंट्री थी जिसने यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी को अपनाया था, तो सर उसका आंसर आप बता सकते हैं? तो आता नहीं है। वही है, न्यूजीलैंड ही है। न्यूजीलैंड वाज द फर्स्ट कंट्री टू डू। ओके सर। सर हाँ सर, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज में सर 18 इयर्स से अबव ये होते हैं या फिर सर 19 इयर्स से अबव? ये वेरी करता है फ्रॉम कंट्री टू कंट्री, ठीक है। इन आवर कंट्री इट इज 18 इयर एंड अबव। ओके चलिए, तो हु विल रीड? अर्णव आई थिंक यू विल रीड, है ना? यस सर। रीड करो। From the very beginning, women were active participants in the event, which brought about so many important changes in French society. They hoped that their involvement would pressurize the revolutionary government to introduce measures to improve their life. Most women of the Third Estates had to work for a living. They worked as seamstress or laundress, sold flowers, fruits, and vegetables at the market, or were employed as domestic servants in the house of prosperous people. Most women did not have access to education or job training. Only daughters of nobles or wealthier members of the third estates could study at a convent, after which their family arranged a marriage for them. Working women had also to care for their families, that is to cook, fetch water, queue up for bread, and look after the children. Their wages were lower than those of men's. In order to discuss wait, and voice wait, their... Wait, wait, wait. समझ में आया कि क्या status है? Did you understand this portion? Yes, sir. Okay. Yes, I'll now continue. In order to discuss and voice their interest, women started their own political clubs and newspapers. About 60 women clubs came in different French cities. The Society of Revolutionary and Republican Women was the most famous of them. One of their main demand was that the women enjoy the same political rights as men. Women were disappointed that the Constitution of 1791 did not give them passive citizens. They demanded the right to vote, to be elected to the assembly, and to hold political office. Only then, they felt, would their interests be represented in their new government. In the early years, the revolutionary government did introduce laws that helped improve the lives of women, together with the creation of state schools. Wait, a question from this can be asked in your examination, that what sort of changes did revolutionary government brought in French Revolution for women? Okay. So a question can be asked from here also. So याद रखिएगा, इस पे short notes बना लीजिएगा आप लोग, ठीक है? These are important things which was done by revolutionary government in order to uplift the status of women in society. Sir. Yes. Sir, can you repeat the question? Revolutionary government, what changes did revolutionary government brought to improve the lives of women in French Revolution or in France? Simply write
lives of women in France. इसको ऐसे भी कर सकते हैं ड्यूरिंग फ्रेंच रेवोल्यूशन व्हाट सॉर्ट ऑफ चेंजेस रेवोल्यूशनरी गवर्नमेंट ब्रॉट इन ऑर्डर टू इंप्रूव द लाइव्स ऑफ वुमेन. ओके इसका ये आंसर होगा ये अच्छे से कर लेना. कंटिन्यू. स्कूलिंग वाज मेड कंपलसरी फॉर ऑल गर्ल्स देयर फादर्स कुड नो लॉन्गर फोर्स देम इनटू मैरिज अगेंस्ट देयर विल. Marriage was made into a contract entered into freely and registered under civil law. Divorce was made legal, could be applied for both men and women. Women could now train for jobs, could become artists or run small businesses. Women's struggle for equal political rights, however, continued. During the reign of terror, the new government issued laws ordering closure of women's clubs and banning their political activities. Many prominent women were arrested and a number of them executed. Women's movement for voting rights and equal wages continued through the next 200 years in many countries of the world. The fight for the vote was carried out through an international suffrage movement during the late 19th and early 20th century. The example of the political activities of the French women during the revolutionary year was kept alive as an inspirational memory. It was finally in 1946 that women in France won the right to vote. Wait, in 1946, importantly, flow. I circled it out. Okay, so when they got the right to vote in 1946, a very big thing. Sir, execute मतलब उन्हें जो उनके सर जो उनके जॉब तो से उनसे हटा दिया गया. Execute मतलब मार दिया. ठीक है. अब यहाँ पे इनके बारे में भी हो सकता है आपके टीचर आपको पढ़ा दें और एनटीएससी में पूछ सकते हैं. ऑल ऑफ पीटी गॉस इन्होंने अपना सेपरेट डिक्लेरेशन ऑफ राइट्स फॉर वुमेन बनाया. देखो डिक्लेरेशन ऑफ द राइट्स ऑफ वुमेन एंड सिटीजन मेन को हटा दिया. ठीक है क्योंकि जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1791 था वो डिक्लेरेशन ऑफ मैन डिक्लेरेशन ऑफ राइट्स ऑफ मैन एंड सिटीजन तो वुमेन वर पार्ट ऑफ दिस सिटीजन. मैन का ही नाम है वुमेन का नाम नहीं है. सो ही मेड शी रोट डिक्लेरेशन ऑफ द राइट्स ऑफ वुमेन एंड सिटीजन ओलंपिक डी गॉस. समझ में आया? यस नो सर. हां नो सर. नो सर. अरे भाई डिक्लेरेशन ऑफ राइट्स ऑफ मैन एंड सिटीजन बना तो मैन एंड सिटीजन अगर बन रहा है तो इट मींस दे आर बीइंग नेगलेक्टेड ओवर हियर इन द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1791. बट व्हाट हैपेंड ओलंपिक डी गॉस ठीक है रिकॉग्नाइज दैट ही दे आर नॉट प्रॉपरली गिवन इंपॉर्टेंस इन दिस कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1791. सो शी रोट अ सेपरेट डिक्लेरेशन ऑफ द राइट्स ऑफ वुमेन एंड सिटीजन और वो क्वीन के सामने जाके बोल देती हैं और मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली के कि इस पे काम करिए. यू आर वर्किंग ओनली फॉर मैन नॉट फॉर वुमेन. व्हाई दिस सॉर्ट ऑफ डिस्क्रिमिनेशन. समझ में आया अब? यस सर. यस है ना. तो कैन वी आस्क इन योर एग्जामिनेशन लेटर ऑन शी वाज आल्सो एग्जीक्यूटेड. देशद्रोह का आरोप लगता है और उनको एग्जीक्यूट कर आपके टीचर ने बताया है? नो सर. नेक्स्ट पॉइंट इन फ्रेंच रेवोल्यूशन. तो इस ओवरऑल फ्रेंच रेवोल्यूशन में यू विल फाइंड मैंने आप लोगों को वो पढ़ा दिया है ना इंडिया साइज एंड लोकेशन. यस सर. यस सर. So you are aware of world map. Okay. So
a rough world map. Okay. And of course you see as an entity. Or somewhere like this. I think aap log sabhi log aware hain iske. Yes, sir. Okay. Yes, sir. North America, aapka, South America, Europe, Russia, China, South Asia, South Asia, यहाँ पे जापान आपको मिल जाएगा, यहाँ पे वेस्ट एशिया, ये आपका अफ्रीका, ये कौन सा कॉन्टिनेंट है, ऑस्ट्रेलिया, यहाँ पे ओशन है, क्या नाम है पैसिफिक ओशन, यहाँ पे ओशन है, क्या नाम है इंडियन ओशन, यहाँ पे अटलांटिक सी, ठीक है। तो अब मैं आपको जो बताने वाला हूँ, तो यहाँ पे फ्रांस में, ठीक है, स्लेव ट्रेड होता था, यहाँ पे पैसे वाले लोग, कैरेबियन पीपल, ठीक है, यहाँ पे ले जाते थे, ठीक है, स्लेव्स को कैरेबियन आइलैंड, क्यों, यहाँ पे प्लांटेशन वर्क होता है। अभी मैं आप लोगों को आगे भी पढ़ाऊंगा, प्लांटेशन वर्क इज अ लेबर इंटेंसिव वर्क, इज अ लेबर इंटेंसिव फार्मिंग एग्रीकल्चर। स्लेव क्या होता है, स्लेव मतलब कौन बताएगा, स्लेव का क्या मतलब होता है, कौन बताएगा आप में से, गुलामी, गुलाम, स्लेव का मतलब गुलाम, तो गुलाम का खरीद बेच होता था। अब वो गुलाम कहां से आएंगे, प्लांटेशन का काम होता था कैरेबियन आइलैंड, आज के डेट में वेस्ट इंडीज, पर वहां पे काम करने जाते थे कैरेबियन में, हाँ कैरेबियन में जब गुलाम बना के ले जाते थे, तो प्लांटेशन वर्क होता था वहां पे कैरेबियन में, प्लांटेशन वर्क में ज्यादा काम करना होता है, बहुत काम करना होता है, टी कॉफी रबर ये सब होता है, टी कॉफी, ठीक है, पर्टिकुलरली प्लांटेशन में इंक्लूड किया जाता है सुगर के, तो प्लांटेशन में लेबर इंटेंसिव वर्क था। अब ये काम कौन करे, यूरोपियंस आर रिलक्टेंट टू डू दिस काइंड ऑफ वर्क, बहुत सारा लेबर चाहिए, एंड दे और चीप चाहिए लेबर, लेबर चाहिए भी और कैसा चाहिए, चीप, सस्ता। तो यहाँ पे पैसे वाले लोग क्या करते थे, लोकल चीफटेन से जाते थे अफ्रीका में, खरीदते थे स्लेव, ठीक है, बॉर्डियक्स एंड नैंटेस दो पोर्ट सिटी हैं, आप अभी पढ़ोगे, तो वहां से जाते थे, क्या खरीदते थे, स्लेव्स को खरीदते थे, स्लेव्स को खरीद के स्लेव ट्रेड करते थे ना, हाँ, लोकल चीफटेन से स्लेव खरीद कर ले जाते थे कहाँ, कैरेबियन, तो देयर वॉज अ ट्राइंगुलर स्लेव ट्रेड, ठीक है, ये आपका फ्रांस, यहाँ पे बॉर्डियक्स नैंटेस, यहाँ से जाते थे लोकल चीफटेन से स्लेव खरीदते थे और कैरेबियन पहुंचाते थे और वहां से खूब काम कराते थे उनसे, ठीक है। और ये जो ट्राइंगुलर स्लेव ट्रेड था, ठीक है, इससे बहुत ज्यादा पैसा कमा रहे थे फ्रांस के लोग, कुछ वेल्दियर पीपल बहुत पैसा कमा रहे थे, स्लेव को मार पीट कर, ठीक है, उनपे कोड़े बसाए जाते थे, उनके ऊपर ब्रांड लगाया जाता था, कौन सा स्लेव का भी कैटेगरी होता था, ठीक है, फिर उसमें उनको जो है कि सी वोयेज, एक लंबे सी वोयेज अटलांटिक ओशन को क्रॉस करके जाना होता, बहुत सारे तो बीच में ही मर जाते थे इसमें, ठीक है, सब बीच में के मारे, हाँ, ब्रांडेड शैकल थके यार उसी में भर के, आप कई सारे मूवीज हैं पायरेट्स वगैरह कुछ है ऐसा देखो कि कैसे उसमें स्लेव को बांध कर हथकड़ियों में बांध कर क्या करते थे ले आया जाते, बीच में कोड़े भी मार, हाँ कुछ ऐसे है उसमें देखोगे शायद उसमें दिखाया भी गया है ये कुछ, सर उन्हें वो जिंदगी भर के लिए बेच देते थे, हाँ लगभग एक जैसा ही समझो, ऐसे ही समझो, ठीक है, उसमें से ऐसा नहीं था, कुछ लोग वापस भी आ जाते थे, बॉन्डेड लेबरर जो होते थे, ठीक है, इंडेंचर्ड लेबरर, उनको एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए भेजते थे। तो कैरेबियन में कौन सा जगह था, मार्टिन क्यू, ग्वादालोप एंड सैन डोमिंगो, एक कॉलोनी थी, ठीक है। अब यहाँ पे फ्रेंच कॉलोनीज ने जैकोबिन क्लब में सोशल रिफॉर्म किया था, इन्होंने जो है फ्रेंच कॉलोनीज में स्लेवरी बंद किया था, बट इट वॉज री इंट्रोड्यूस्ड। अब देखो वहां पे मार्टिन क्यू, ग्वादालोप एंड सैन डोमिंगो में प्लांटेशन वर्क होता था, मैंने आपको बताया क्या होता था, टोबैको, इंडिगो, सुगर, कॉफी, ये ग्रो किया था। द यूरोपियन वर रिलक्टेंट टू गो एंड वर्क इन डिस्टेंट एंड अनफैमिलियर लैंड्स, ठीक है, वो नहीं जाते थे और इसकी वजह से शॉर्टेज ऑफ लेबर होता था, कहां पे, प्लांटेशन के लिए। तब ये ट्राइंगुलर स्लेव ट्रेड स्टार्ट हुआ बिटवीन यूरोप, अफ्रीका एंड द अमेरिका, समझ में आ रहा है, देखो मैंने ऐसे ही पूरा ड्रॉ करके समझाया है, yes, सभी बच्चों को आ रहा है समझ में, यस सर,
कोई बच्चा शायद कुछ कह रहा है, थोड़ा जोर से बोलो बेटा, आवाज नहीं आ रही। पहले अफ्रीका जाते थे, फिर अफ्रीका से अमेरिका जाते थे। हाँ, क्योंकि स्लेव को अल्टीमेटली जाना कहाँ है, अमेरिका काम करते हैं। द स्लेव ट्रेड बिगैन इन 17th सेंचुरी, याद रखिएगा 17th सेंचुरी में स्टार्ट हुआ। फ्रेंच मर्चेंट्स सेल्ड फ्रॉम पोर्ट्स ऑफ बॉर्डियक्स एंड नैंटेस, मैंने शायद इसका जिक्र किया था, बॉर्डियक्स एंड नैंटेस, वहां से अफ्रीकन कोस्ट पे जाते थे, वहां से खरीदते थे स्लेव्स को फ्रॉम लोकल चिप्टेन, फिर ब्रांडेड एंड शैकल्ड करके उनको कहां टाइटली शिप में बांधा जाता था, और 3 मंथ लंबा डिस्टेंस जो आपको मैंने भी बनाया था ना ट्रेड, ये जो बताया था अटलांटिक ओशन को क्रॉस कर रहे, 3 महीने लगते थे क्रॉस करके, फिर उस तरफ पहुंचते थे, ठीक है, अटलांटिक से कैरेबियन, ठीक है, और ओनर वहां के क्या करते थे, एक्सप्लॉइट करते थे स्लेव्स को, ठीक है, और यूरोप में जो सुगर कॉफी डिमांड, इंडिगो की डिमांड है, इसको फुलफिल करते हैं। ओके सर, हाँ सर, अगर उन्हें सर डायरेक्ट अगर अमेरिका ही जाना है तो वो फिर अफ्रीका क्यों आते थे? स्लेव उनको कहाँ से मिलेगा, गुलाम चाहिए ना, गुलाम की खरीद बेच हो रही है यहाँ पे, तो सर यूरोप, यूरोप वाले सर अमेरिका आके से फिर अफ्रीका आके फिर देते थे उन्हें, अफ्रीका जो है यूरोप से निकलकर कुछ मर्चेंट्स जो है जाते थे अफ्रीका, जो है गुलामों को खरीदते थे, उन गुलामों को ले जाके बेच देते थे प्लांटेशन ओनर को, वो फिर प्लांटेशन ओनर उनसे काम कराता था, ठीक है, काम के कौन सा प्लांटेशन में सुगर कॉफी इंडिगो ये सब ग्रो करवाते थे, बिना पैसे दिए सस्ते में काम होता था, और इसकी डिमांड भी बहुत ज्यादा थी, तो बहुत पैसे भी मिलते थे सुगर कॉफी और इंडिगो ग्रो करने। सर, सर एक बार सर मैप में एक बार से बता सर ट्रायंगल कैसे बनेगा? क्या नाम है आपका? नाम बताइए। सर जतिष्णा। यूरोप से अफ्रीका जाएगा, फिर अफ्रीका से अमेरिका, फिर यूरोप दोबारा, फिर ट्रायंगल। ये आपको दिख रहा है? वर्टिसेस दिख रहा है ट्रायंगल के? यस सर। इस वर्टिस को इससे जोड़ो, इसको इससे जोड़ो, इसको इससे जोड़ो, ट्रायंगल बना। ये तो समझ आ गया कि सर वो वापस भी जाते थे सर अमेरिका से? अमेरिका से ये चिप्टन जाएंगे, यहाँ पे भी हो सकते हैं स्लेव वगैरह चले जाते थे, एक तरीके से समझाने के तौर पे आपको बताया गया था, एक ट्रायंगुलर, जब 3 लोगों के बीच में ट्रेड हो रहा है तो ट्रायंगुलर कहेंगे ना, ऐसे बात बोल नहीं सकते हैं ना। चलो ओके सर, समझ आए। अब तो लोग, अब हुआ क्या कि स्लेव ट्रेड का लोगों ने बात किया, कॉलोनीज में जो भी स्लेव्स हैं वो अब क्या किया जाए, हटा दिया जाए, बंद कर दिया जाए, ये करीब बेच गुलामों का सही नहीं है, तो नेशनल असेंबली ऐसा करना चाहती थी, डिबेट हुआ भी, ठीक है, बट वो ऐसा नहीं कर पाई, ठीक है, क्यों नहीं कर पाई, क्योंकि वो ऐसा लॉ नहीं ला पाई, क्योंकि उनको डर था उनके ऑपोजिशन में जो बिजनेसमैन है, आपको मालूम होगा नेशनल असेंबली में किसके पास था राइट टू वोट का, पैसे वाले लोगों का, इलेक्टर्स, जितना ज्यादा टैक्स पे करोगे उतना ज्यादा आप जो है आपके चांसेस बढ़ जाते हैं टू गेट टू बिकम एन इलेक्टर, है ना, तो वो बिजनेसमैन ही के पास तो पैसा है, वो क्या करेंगे अपने, फिर वो अपोज करेंगे इनको, तो नेशनल असेंबली ने ऐसा कोई लॉ पास नहीं किया, ठीक है, समझ में आई बात, क्योंकि बिजनेसमैन का इनकम डिपेंड करता था स्लेव ट्रेड पे, तो ऐसा कोई लॉ पास नहीं किया जिससे कि बैन किया जा सके, बट कन्वेंशन ने ऐसा किया 1794 में, सारे स्लेव को क्या कर दिए, फ्री कर दिए, आपको पॉलिटिकल सिंबल भी याद होगा, ब्रोकन चेन, रेड हैट, रेड कैप, याद है ना, जब स्लेव को फ्री हो जाते थे, ठीक है, तो यहाँ पे कन्वेंशन ने ऐसा किया था 1794 में, बट नेपोलियन जैसे ही आता है उसने फिर से रीइंट्रोड्यूस कर दिया स्लेवरी, ओके, और अफ्रीकन नेग्रोस डेटोरेटिव टर्म है, ठीक है, कहा कि हमारा राइट है, हम बनाएंगे अफ्रीकन को, क्या नेग्रोस बनाएंगे, स्लेव्स बनाएंगे, और ये फाइनली फ्रांस में अबॉलिश हो जाता है 1848, स्लेव ट्रेड वॉज फाइनली अबॉलिश्ड इन फ्रांस इन 1848, ये इंपॉर्टेंट है आपकी बात, ठीक है, तो दिस वॉज द केस ऑफ स्लेव ट्रेड, समझ में आया स्लेव ट्रेड सभी बच्चों को? Yes. Yes, African American होते हैं सर, वो इसी की वजह से होते हैं। हाँ हाँ हाँ, very good. African American. Okay. चलो complete करेगा। क्वेश्चन आप पढ़ा था ना आपने क्वेश्चन? सर पहले पढ़ा था।
We're taking a lot of time, Krishna. Anyone else who will read? आवाज आपकी स्लो आ रही है, थोड़ा लाउडर बोलो। सर हम पढ़े। पढ़ो। One of the most revolutionary social reforms of the Jacobin regime was the abolition of slavery in the French colonies. The colonies in the Caribbean, Martinique, Guadeloupe and Saint Domingo were important suppliers of commodities such as tobacco, indigo, sugar and coffee, but the reluctance of Europeans to go and work in distant and unfamiliar land meant a shortage of labor on the plantation. So this was met by a triangular slave trade between Europe, Africa and America. The slave trade began in the 17th century. French merchants came to the coast and to the African coast, where they bought slaves from local chieftains. Chieftains, brandies and shacks were packed tightly into ships for the 3 month long voyage across the Atlantic to the Caribbean. There they were sold to plantation owners. The exploitation of slave labor made it possible to meet the growing demand in European market for sugar, coffee and indigo for cities. I think there is a problem. Prosperity. So voice not clear. Voice is not clear. Okay. Soren, wait. Someone else will read. Who will read? Lakshendra, आपने पढ़ा एक बार भी? Yes, sir. मैंने सबसे पहले पढ़ा था. अच्छा, ये लक्षेंद्र के बाद कौन बच्चा है ये? निधि, किसी का नाम निधि भी है इसमें? कुश कौशिक. कुश कौशिक. क्लास में हुआ कुछ कौशिक, मेरी आवाज आ रही है? मुस्तफा चौधरी, मुस्तफा चौधरी, निधि कुमारी, आवाज कुछ कौशिक माइक ऑफ करो, आपकी आवाज नहीं आ रही है बेटा. मुस्तफा चौधरी, निधि कुमारी, क्या हो रहे हैं बच्चों को? चलो कौन पढ़ेगा? ज्योत्सना आप ही पढ़ लो. सर. हाँ पढ़ो. सर आवाज आ गई? हाँ आ गई. सर वो बीच बीच में सर नेटवर्क चलाता है तो सर आवाज ही नहीं आती सर आप. कोई बात नहीं, रीड करो. Throughout the 18th century, there was little criticism of slavery in France. The National Assembly held long debates about whether the right of men should be extended to all French subjects, including those in the colonies. But it did not pass on any laws, fearing opposition from businessmen whose income demanded on the slave trade. It was finally the convention, which is 1794, legislated to free all slaves in the France overseas possessions. This, however, turned out to a short term measure. 10 years later, Napoleon introduced slavery. Plantation owners understood their freedom as including the right to enslave African negroes. Negroes. In the pursuit of this, slavery was finally abolished in French colonies in 1848. ठीक है, ये स्लेव ट्रेड सभी को समझ में आया? क्या हो रहा है स्लेव्स के साथ, क्या फिर चेंजेस लाए गए, फिर आखिरी में फिर क्या होता है? स्लेव ट्रेड सभी को क्लियर है?
Yes, sir. Yes, sir. किसी का डाउट? ओके, यहाँ पे एक टर्म है नेग्रोस, अ टर्म यूज्ड फॉर इंडिजिनियस पीपल ऑफ अफ्रीका साउथ ऑफ द सहारा, डेरोगेटरी टर्म है, ठीक है? किसी को डेरोगेटरी टर्म यूज करता है तो नेग्रोस कहा जाता था अफ्रीकन को, ओके? अब इसमें हिस्ट्री में एक चीज और देखिएगा, सिविक्स और हिस्ट्री में से आपके जो है इमेज के बेस पे भी क्वेश्चन आ सकते हैं, तो इमेज के नीचे जो भी चीजें लिखी होती हैं उसको भी आप पढ़ के जाएंगे, ठीक है? हो सकता है ऑब्जेक्टिव टाइप ऑफ क्वेश्चन में आपका इमेज दे दिया जाए और इमेज देकर वो क्या कर सकते हैं आपसे क्वेश्चन उसी के बेस पे पूछ सकते हैं। तो इमेज के बेस पे जितने भी इसके इमेज बने हुए हैं इस बुक में, सारे इमेज को एक बार आप देख लेंगे और उसके नीचे उसके कंटेंट को भी पढ़ लेंगे। इज दिस क्लियर टू एवरीवन? यस सर। हाँ, इम्पोर्टेंट है ये। ओके सर। ओके, द रेवोल्यूशन एंड एवरीडे लाइफ। तो रेवोल्यूशन एंड एवरीडे लाइफ में यू विल सी कि फ्रांस सॉ ड्रामेटिक चेंज इन इट्स सोसाइटी and it happened in the very period of 1789. So what was the reason behind it? How this particular revolt became a revolution in France? Because the revolt against the Louis XVI. So yeah, revolution turn होने में सबसे बड़ा हाथ किसका रहा है? Philosophers का रहा है. Philosophers like John Locke, Montesquieu, Jean-Jacques Rousseau. Okay, these people through their writings changed the mind of the people over there in France and the rest of the Europe. हाँ, तो जो है कि what I was saying कि वो जो philosophers थे अपने writing से क्या करते हैं changes लाते हैं society. अरे तो मेरी बात सुनो ना तुम, मेरी आवाज तो clear आ रही होगी? No sir. नहीं आ रही है clear? Sir clear आ रही है. आप क्लियर है? यस सर। चलो ठीक है, अब फिर आ रही होगी। Am I audible? Yes, sir. Now you are audible. Okay. So what I was saying, कि philosophers ने क्या किया? Dramatic change लाया society में. ठीक है? तो इस dramatic change में उन्होंने क्या किया? कि philosophers ने कई सारे books लिखी और ये books लोगों तक पहुंची. लोगों को नए ideas मिलते हैं. जब लोगों को नए ideas मिलते हैं, तो वो उसे उसको क्या करते हैं? Implement करने की कोशिश करते हैं. और ऐसे ही एक dramatic change हुआ. ठीक है? कहाँ पे? फ्रांस में। और इसको ये ड्रामेटिक चेंज रेस्ट ऑफ द यूरोप को भी इंस्पायर करता है। टेंथ में आप समझोगे कैसे? तो इस ये चीज होने में मतलब कि ओवरऑल जो राइटिंग थी इन फिलोसफर्स की लोगों तक पहुंचने में सबसे बड़ा हाथ किसका था? एवोल्यूशन ऑफ सेंसरशिप का। सबसे बड़ा हाथ किसका था? एवोल्यूशन ऑफ सेंसरशिप, जो 1789 में ही क्या कर दिया गया? एबॉलिश कर दिया गया। आपको दिख रहा है सेंसरशिप क्या होता है? कि सेंसरशिप एक तरह का लॉ होता है। अगर आपने ये सेंसरशिप लागू कर दिया है, इट मींस दैट यू विल ओनली सेंसरशिप वो लागू करते हैं जिनको कि पब्लिक डोमेन में वही चीज भेजनी है जो कि वो चाहते हैं। अब जैसे मुनार्क था, अगर उसने सेंसरशिप लगाया रखा था, तो इसका मतलब ये हुआ कि पब्लिक में मीडिया के थ्रू, प्रिंट के थ्रू, ठीक है, वही चीजें जाएंगी जैसा कि वो चाहता है। कोई अपने मन से कुछ भी लिख कर भेज सकता या छंद नहीं भेज सकता लोगों को, ठीक है, या बांट सकता लोगों को, उसको किंग के हिसाब से ही करना होगा। तो सेंसरशिप था 1789 तक, और वो 1789 से पहले, और वो एबॉलिश हो गया 1789 में, ठीक है। अब उसके बाद जैसे ही वो एबॉलिश होता है तो लोग अपनी तरह से लिखना शुरू करते हैं, और लिखना शुरू करते हैं तो पब्लिक उसको पढ़ती है, इंस्पायर होती है, और ठीक है, क्या होता है, चेंज आता है सोसाइटी में।
राइट्स ऑफ सिटीजन ऑफ मैन एंड सिटीजन में देखो राइट्स के बारे में डिस्कशन किया गया. ये राइट्स आया कहाँ से? ये राइट्स वही फिलोसफर्स ने बताए, न्यूज़पेपर, पैम्पलेट, बुक सभी जो है कि मार्केट में भर जाते हैं जब से, जैसे ही सेंसरशिप क्या होता है, एबॉलिश होता है. तो इस रेवोल्यूशन में लोगों का जो दैनिक जीवन था वो ड्रामेटिकली चेंज हो गया. ठीक है, चाहे वो मेन हो चाहे वेमेन हो चाहे चिल्ड्रेन. ओके, तो लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी, ये सारी चीजें जो कुछ भी आप देखे, जो जो कुछ भी आपने पढ़ा, ये सब एवोल्यूशन ऑफ सेंसरशिप के बाद. ओके, अब जब एवोल्यूशन ऑफ सेंसरशिप हुआ उसके बाद ये आपका फ्रेंच रेवोल्यूशन आपका यहाँ पे कंप्लीट हो गया. फ्रेंच रेवोल्यूशन आपका यहाँ पे कंप्लीट हो गया. अब इसके बाद आप अगर अब इसके बाद आप देखोगे इस फ्रेंच रेवोल्यूशन में थोड़ा डिस्कशन नेपोलियन का भी है 1804 में जो आया. तो नेपोलियन ने क्या किया, जब वो आते हैं थ्रोन पे, क्योंकि वो मिलिट्री डिक्टेटर, ही वाज इलेक्टेड मिलिट्री डिक्टेटर, जब वो थ्रोन पे आते हैं तो वो उनके अंदर एक भूख थी अपने टेरिटरी को बढ़ाने की. वो अपनी टेरिटरी क्या करते थे, एक्सपैंड करते थे, ठीक है, अलग अलग रीजन को कैप्चर करते थे और वहां पे अपने लोगों को बैठा देते थे. ठीक है, अपने लोगों को वहां पे क्या करते थे, बैठाते थे, नेपोटिज्म फॉलो करते थे वो. ओके, उसके साथ उन्होंने क्या क्या चेंजेस लाए, वेट एंड मेजरमेंट को इक्वलाइज किया. ठीक है, नंबर ऑफ करेंसीज को रिड्यूस किया इन्होंने. किसने? नेपोलियन ने. मतलब एडमिनिस्ट्रेटिव चेंजेस लाए. कौन से चेंजेस लाए? एडमिनिस्ट्रेटिव चेंजेस लाए. लोग इनको जो है हार्बिंगर ऑफ लिबर्टी मानते थे, अग्रदूत हैं ये लिबर्टी के, फ्रीडम, एक दूत बन के आए हैं जो लोगों को फ्रीडम दे रहे हैं. बट ऐसा एक्चुअल रियल सेंस में था नहीं, वो तो एक डिक्टेटर था. उसने क्या किया, अपने टेरिटरी को बढ़ाने की कोशिश, अपनी टेरिटरी को बढ़ा रहा था. टेरिटरी को जब बढ़ा रहा था तो जितने भी एडमिनिस्ट्रेटिव उसमें क्या थे, ऑब्स्टिकल्स थे, उसने उसको क्या किया, रिजॉल्व किया. वो अपने ग्रिप को मजबूत करने के लिए क्या करता है, एडमिनिस्ट्रेटिव चेंजेस लाता है फ्रांस में और उसके ओवरसीज कॉलोनीज में. समझ में आ रही है बात? मैं क्लियर? यस सर. यस सर. तो आपके ऊपर आपसे जो है शॉर्ट नोट पूछा जा सकता है. 1804 में आते हैं, 1815 में इनको फाइनली हरा दिया जाता है, बैटल ऑफ वाटरलू. ठीक है, वाटरलू के बैटल में रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं. ठीक है, रिप्रेजेंटेटिव्स कहाँ के? आपके प्रुशिया के, लिख लीजिए, प्रुशिया के रिप्रेजेंटेटिव हैं, रशिया के हैं. ठीक है, प्रुशिया, रशिया, फ्रांस. ठीक है, रशिया. ठीक है, ये रिप्रेजेंटेटिव हैं. इनके रिप्रेजेंटेटिव मिलके नेपोलियन को क्या कर देते हैं, हरा देते हैं वाटरलू के बैटल. वाटरलू कहाँ है? बेल्जियम. ठीक है, तो इसके जो आइडियाज थे, रिवोल्यूशनरी आइडिया, लिबर्टी एंड मॉडर्न लॉज, यही जो एडमिनिस्ट्रेटिव चेंजेस में कह रहा हूँ लेकर आया था, पूरे यूरोप को इंपैक्ट करता है. हाँ, क्या कह रहे हो? मतलब क्या होगा? माउंटेन है. ओके, तो नेपोलियन बोनापार्ट पे आप शॉर्ट नोट्स बनाएंगे. ये अपने आप को एम्परर बनाता है फ्रांस का, नेबरिंग कंट्रीज को कॉन्कर करता है, एज आई टोल्ड यू, यूरोपियन कंट्रीज को. ठीक है, सारे डायनेस्टीज को हटा रहा है, अपना खुद का किंगडम बना रहा है और अपने ही मेंबर्स ऑफ फैमिली को वहां बैठा रहा है. अपने आप को मॉडर्नाइजर समझते हैं नेपोलियन यूरोप के. क्या क्या लॉज लाए? प्रोटेक्शन ऑफ प्राइवेट प्रॉपर्टी, प्राइवेट प्रॉपर्टी को प्रोटेक्ट करेंगे. यूनिफॉर्म सिस्टम ऑफ वेट एंड मेजरमेंट, स्टैंडर्डाइजेशन या यूनिफॉर्मिटी लाते हैं वेट एंड मेजरमेंट. पहले क्या था यूरोप में, वेट एंड मेजरमेंट अलग अलग जगहों पर अलग अलग था. इसको इन्होंने क्या किया, यूनिफॉर्म किया और वो डेसिमल सिस्टम तक ले आया. आई थिंक डेसिमल सिस्टम आप लोग जानते होंगे, है ना, 1.2 4 12 by 10 भी कहते हैं ऐसे डेसिमल. तो पहले सभी को लिबरेटर लगा कि नेपोलियन इज अ लिबरेटर, ये फ्रीडम ला रहे हैं लोगों के लिए. बट लेटर ऑन दे रियलाइज कि ये एक तो इन्वेडिंग फोर्स है जो अपने आप को दिन पे दिन क्या करते जा रहा है, अपने पावर को बढ़ाने के लिए इन्वेड कर रहा है, आक्रमण कर रहा है, अपना साम्राज्य बढ़ा रहा है और फाइनली डिफीट हो जाता है वो पर्टिकुलर. तो ओवरऑल लिबर्टी और डेमोक्रेटिक राइट्स, ये इंपॉर्टेंट लीगेसी है आपके फ्रेंच रेवोल्यूशन.
ठीक है, ऐसे कि जो मैंने आपको बताया लिबर्टी इक्वालिटी एंड फ्रेटर्निटी, ये तो मेन है, बट आप ये भी लिख सकते हो लिबर्टी एंड डेमोक्रेटिक राइट। तो ये जब एम्परर बनता है ये यहाँ फ्रांस का, तो लोगों के अंदर जो इंस्पिरेशन है, जो इन्होंने लोगों ने लेगेसी सीख रखी है, लोगों जो लोगों ने जो जिस तरीके से इंस्पायर हुए थे ओवरऑल फ्रेंच रेवोल्यूशन में, वो अभी भी इंस्पायर्ड है, ठीक है। और आप लेटर ऑन जब हायर क्लास में जाओगे तो उसमें समझोगे कि कैसे आफ्टर नेपोलियन फ्रांस बिकेम अ रिपब्लिक नेशन। ऐसा नहीं है कि नेपोलियन हमेशा रहता है, नेपोलियन उस समय के बाद हट जाता है 1815 के बाद, उसके बाद स्ट्रगल शुरू हो जाती है फ्रांस में फिर से, और जब स्ट्रगल शुरू होती है फ्रांस में तो वो फाइनली 1848 तक कॉलोनाइज पीपल रिवर्क देयर फ्रीडम आइडियल ऑफ फ्रीडम फ्रॉम बॉन्डेज इनटू देयर मूवमेंट टू क्रिएट अ सोवरेन नेशन स्टेट। टीपू सुल्तान और राममोहन रॉय, ये भी हो सकता है आपके एग्जाम में पूछ लिया जाए, ये ऐसे इंडिविजुअल थे जो फ्रेंच के रेवोल्यूशनरी आइडिया से बहुत ज्यादा क्या थे, इंस्पायर्ड थे, और इन्होंने रिस्पॉन्ड भी किया था। समझ में आया सर? यस सर। सर एग्जाम में सर जो फिगर 17 है सर, उसमें ये भी पूछ सकते हैं कि सर ये किसने बनाई है? हाँ, पूछा जा सकता है, बट इसमें ज्यादातर क्वेश्चन चांसेस ये हैं कि नेपोलियन क्या क्रॉस कर रहे हैं, व्हिच माउंटेन ही इज क्रॉसिंग एल्प्स। रीडिंग पोर्शन कर लो, हु विल रीड? रेवोल्यूशन एंड एवरीडे लाइफ पढ़ो। ओके सर, रेवोल्यूशन एंड एवरीडे लाइफ। कैन पॉलिटिक्स change the clothes people wear, the language they speak, or the books they read? The year following 1789 in France saw many such changes in the lives of men, women, and children. The revolutionary governments took it upon themselves to pass laws that would translate the ideas of liberty and equality into everyday practice. One important law that came into effect soon after the storming of Bastille in the summer 1789 was the abolition of censorship. In the old regime, all written material and cultural activities, books, newspaper, plays could be published or performed only after had been approved by the censors of the king. Now the declaration of the rights of man and citizen proclaimed freedom speech and expressions to be a natural right. Newspapers, pamphlets, books and printed pictures flooded the towns of France, from where they traveled rapidly into the countryside. They all described and discussed the events changes taking place in France. Freedom of the press, the events and changes taking place in France. Freedom of the press also mean that opposing views of event could be expressed. Each side, though to convince the other of its position, though the medium of print, plays, songs and festive processions attracted large number of people. This was only the way they could grasp and identity with ideas such as liberty or justice that political philosophers wrote about at length in text which only a handful of educated people could read. So conclusion bhi padhna hai. In 1804, Napoleon Bonaparte crowned himself Emperor of France. He set out to conquer neighboring European countries, disposing dynasties and creating kingdom where he placed members of his family. Napoleon saw his role as a modernizer of Europe. He introduced many laws such as the protection of private property and a uniform system of weights and measures provided by the decimal system. Initially, many
saw Napoleon as a liberator who would bring freedom for the people, but soon the Napoleonic armies came to be viewed everywhere as an invading force. He was finally defeated at the Waterloo in 1815. Many of his measures that carried the revolutionary ideas of liberty and modern laws to other parts of the Europe had an impact on people long after Napoleon had left. The ideas of liberty and democratic rights were most important legacy of the French Revolution. These spread from France to the rest of the Europe during the 19th century, where feudal systems were abolished, colonized peoples removed the idea of freedom from bondage into their movements to create a sovereign nation statue. Tipu Sultan and Ram Mohan Roy are two examples of individuals who responded to the ideas coming from the revolutionary France. सभी बच्चों को समझ में आया? जो भी रीडिंग हुई? Yes sir. Yes sir. Yes sir. French Revolution पे जितना भी पढ़ा दिया, सब पे short notes बनाइए, ठीक है? ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं, मैं आपके शॉर्ट नोट्स जो है कि देखो ये मेरे क्लास में ये नियम था, ठीक है, ऑफलाइन में कि सब बच्चों को शॉर्ट नोट्स बनाना होता है। सौरन म्यूट हो सर, सौरन वारिस म्यूट हो सर, नोट्स बनाना होता है, ओके। तो आप लोग भी नोट्स बनाएंगे। नोट्स बनाने का फायदा क्या होगा कि आप जो है कि चीज़ों को पढ़ेंगे फिर लिखेंगे तो कहीं ना कहीं आप में इम्प्रूवमेंट होगा, आप उसको और ज़्यादा याद कर पाएंगे, याद करने का काम बहुत ऐसे है। तो नोट्स बना के मेरे ईमेल पे सेंड कर दें सभी बच्चे, ठीक है? ईमेल सभी को मैंने बताया है तो मुझे सेंड कर दें। मैंने रिवर्ट किया था, जिस बच्चे का मेरे पास मेल आता है मैं रिवर्ट जरूर करता हूँ। सर हमारे पास रिवर्ट नहीं आया। हाँ तो एक बार फिर से चेक कर लो, मेरे को भी नहीं आया। हाँ हो सकता है हो आपने ठीक से चेंज ना भेजा हो। ईमेल आईडी चेक कर लो, dixit.rohan@gmail.com। आई थिंक वैभव का अभी आया था मेल, मैंने रिवर्ट किया है वैभव, एक बार चेक फिर से आप चेक करो। ओके ओके सर, मैं एक बार चेक कर लूंगा। तो नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। इन नेक्स्ट क्लास वी विल स्टार्ट व्हाट इज डेमोक्रेसी। ओके सर, ओके सर, गुड नाइट सर। Okay, good night everyone. Take care. Good night. Good night. Thank you, sir. Good night, sir.